चीजें हदों में रहें तो खूबसूरत होती हैं, लेकिन अगर हदों के पार जाने लगे तो यही चीजें घातक साबित होती हैं। दरअसल हद से ज्यादा यदि कोई भी चीज व्यक्ति को परेशान करती है तो वो बीमारी का रूप ले लेती है, और कुछ इसी तरह की बीमारी के बारे में आज हम आपको बताएंगे। वैसे तो ऐसा कहा जाता है कि छींकने के बाद इंसान तरोताजा महसूस करता है, लेकिन अगर यही छींक बार बार आए तो वो बीमारी बन जाती है। दरअसल इसी तरह की एक बीमारी से जूझ रही है 12 वर्ष की लड़की, जिनका नाम है कैथरीन। कैथरीन की ये बीमारी इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो 1 मिनट में 20 बार और दिन भर में करीब 12,000 बार छींकती हैं, जिसके कारण वो किसी से भी ठीक से बात तक नहीं कर पाती हैं। अपनी इस बीमारी से राहत पाने के लिए कैथरीन कई बड़े डॉक्टरों से इलाज भी करवा चुकी हैं, लेकिन अब तक उन्हें राहत नहीं मिल पाई है। वहीं उम्मीदों का दामन ना छोड़ते हुए कैथरीन के माता पिता का कहना है कि एक दिन उनकी बेटी अपनी इस तकलीफ से जरूर छुटकारा पाएगी। नेक्स्ट 9 न्यूज के लिए मेघा मिश्रा की रिपोर्ट।